السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من سلم له رمضان سلمت له سنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بہت ہی عزت و احترام کے مستحق میرے بزرگوں، قابل قدر دینی اور ایمانی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے کہ ایک دو دن میں رمضان المبارک کا مقدس مہینہ آنے والا ہے. اس موقع پر ہمیں اور آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ پچھلے رمضان المبارک میں کتنے ہمارے بہن بھائی، کتنے ہمارے ماں باپ، کتنے ہمارے دوست و احباب ہمارے ساتھ روزوں میں شریک تھے، ہمارے ساتھ تراوی میں شریک تھے، رمضان المبارک کی برکتوں سے فیض یاب ہو رہے تھے. لیکن آج وہ دنیا میں نہیں ہیں. اس موقع پر ہمیں اور آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ پچھلے رمضان المبارک میں کتنے ہمارے بہن بھائی، کتنے ہمارے ماں باپ ہمارے ساتھ روزوں میں شریک تھے، ہمارے ساتھ تراویح میں شریک تھے، رمضان المبارک کی رحمتوں اور برکتوں سے فیض یاب ہو رہے تھے. آج وہ دنیا میں نہیں ہیں، آج وہ دنیا سے جا چکے، ان کے عمل کا حساب و کتاب بند ہو چکا. اللہ تبارک و تعالی کے یہاں قبولیت اور اجر و ثواب کے لیے وہی عمل معتبر ہوتا ہے جو دنیا میں کیا جائے اور مرنے سے پہلے کیا جائے. جب انسان دنیا سے رخصت ہوتا ہے یا انسان کی آنکھ بند ہوتی ہے تو اس کا دفتر عمل بھی بند ہو جاتا ہے، اس میں کسی عمل کا اضافہ پھر نہیں ہوتا. جب انسان دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے اور ہم اور آپ اسے قبر کے اندر لٹا کر آ جاتے ہیں، اس موقع پر وہ حسرت کرتا ہے کہ مجھے زندگی گزارنے کے قیمتی لمحات، زندگی گزارنے کے قیمتی اوقات مجھے میسر تھے، لیکن میں نے انہیں فضول کاموں میں ضائع کر دیا. میں نے انہیں چوراہوں پر، محفلوں اور مجلسوں میں بیٹھ کر فضول باتوں میں ضائع کر دیا. کاش میں انہیں چوراہوں پر، کاش میں انہیں فضول کاموں میں ضائع نہ کرتا. میں اپنی زندگی کے اندر نماز پڑھتا، میں اپنی زندگی کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کرتا، میں اپنی زندگی کے اندر تسبیحات کا اہتمام کرتا. کاش میرے نام اعمال میں نیکیوں کا کچھ اضافہ ہو جاتا. لیکن قبر میں جانے کے بعد یہ حسرت کار آمد نہیں ہوتی، اس لیے کہ عمل کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے. جب انسان قبر کے اندر چلا جاتا ہے، وہ انسان نماز نہیں پڑھ سکتا، وہ انسان تسبیحات نہیں کر سکتا، وہ انسان قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر سکتا، وہ انسان سنتوں کا اہتمام نہیں کر سکتا. لیکن اسے اس بات کی حسرت ہوتی ہے کہ ہمارے رشتہ دار، ہمارے دوست و احباب، ہمارے بھائی، ہمارے باپ، ہمارے چچا وغیرہ اب قبرستان آئیں اور ہمارے لیے ایصال ثواب کریں، ہمارے لیے سورہ فاتحہ پڑھیں، ہمارے لیے یاسین پڑھیں،
ہمارے لیے قرآن مجید کی تلاوت کریں اور ہمارے لیے دعائیں کریں. میرے عزیزوں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہمارے جو اقریبا اور رشتہ دار یا والدین دوست و احباب دنیا سے جا چکے ہمیں ان کے لیے مغفرت کی دعا مانگنی چاہیے, ہمیں ان کے لیے عافیت کی دعا مانگنی چاہیے. اگر آج ہم ان کے لیے دعا مانگیں گے کل کو ہماری نسل ہمارے لیے مانگے گی, اور اگر آج ہم نے ان کے لیے اللہ سے بھیک نہ مانگی کل کو ہماری نسل ہمارے لیے اللہ سے بھیک نہ مانگے گی. میرے عزیزو اس بات پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ آج ہماری آنکھ بند نہیں ہوئی, ہماری آنکھ کھلی ہوئی ہے, ہمارا دفتر عمل بند نہیں ہوا, ہمارا دفتر عمل کھلا ہوا ہے. ہم نماز پڑھ سکتے ہیں, ہم روزے رکھ سکتے ہیں, ہم قرآن مجید کی تلاوت کر سکتے ہیں, ہم اپنی زندگی کو فضول کام میں ضائع کرنے سے بچا سکتے ہیں, اپنے نام اعمال میں نیکیوں کا اضافہ کرا سکتے ہیں. اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور مرتبہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہماری زندگی میں عطا فرمایا. میرے بھائیو اس بات کا مشاہدہ ہر انسان کرتا ہے, ہر مسلمان کرتا ہے کہ رمضان المبارک میں بندوں کے لیے ان اعمال کی توفیق آسانی سے ہو جاتی ہے جن کا تصور غیر رمضان میں محل نظر آتا ہے. غیر رمضان میں پانچ وقت کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا مشکل لگتا ہے, لیکن رمضان المبارک کے اندر مسلمان جماعت کے ساتھ تو پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہی ہیں, رات میں 20 رکعت تراویح بھی امام کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. غیر رمضان میں قرآن مجید کی تلاوت مشکل لگتی ہے, لیکن رمضان المبارک میں آسانی سے قرآن مجید کی تلاوت کر لیتے ہیں. رمضان غیر رمضان کے اندر تہجد کے لیے اٹھنا مشکل لگتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک میں اپنے فضل و کرم سے تہجد میں اٹھنا آسان کر دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے جیسے رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہوتا ہے انسان اپنا ذہن بنا لیتا ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے, مجھے اس کے دنوں میں روزے رکھنے, مجھے نماز کی پابندی کرنی ہے, مجھے قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہے, مجھے رات میں تراویح پڑھنی ہے, مجھے اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا ہے. انسان ارادہ کرتا ہے, اس ارادے کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی بندے کو اتنی ہمت دیتے ہیں, اتنی طاقت دیتے ہیں کہ وہ آسانی سے روزہ رکھ لیتا ہے, وہ آسانی سے قرآن مجید کی تلاوت کر لیتا ہے, وہ آسانی سے 20 رکعت تراویح پڑھ لیتا ہے, وہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیتا ہے. بہت سے بھائی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ رمضان المبارک میں ہمارے لیے گناہوں سے بچنا آسان ہوتا ہے, غیر رمضان میں گناہوں کو چھوڑنا مشکل ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے غیر رمضان میں ہم گناہ چھوڑنے کا ارادہ نہیں کرتے, غیر رمضان میں ہم غیبت چھوڑنے کا ارادہ نہیں کرتے, غیر رمضان میں ہم بدنگاہی چھوڑنے کا ارادہ نہیں کرتے, غیر رمضان میں ہم غیبت چھوڑنے کا ارادہ نہیں کرتے. ہم نے رمضان المبارک کے اندر ارادہ کیا, ہم نے حلال چیزوں کو چھوڑ دیا, ہم نے حرام چیزوں کو بھی چھوڑ دیا. اگر ہم غیر رمضان میں حرام چھوڑنے کا ارادہ کریں گے اللہ ہمیں ہمت دے گا, اللہ ہمیں طاقت دے گا, اور ہم آسانی سے اپنے گناہوں کو چھوڑ دیں گے. میرے بھائیو قرآن مجید کے اندر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے بندو ہم نے تمہارے اوپر روزے اس لیے فرض کیے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے. رمضان میں انسان روزہ رکھتا ہے, دن میں بھوک لگتی ہے مگر وہ کھانا نہیں کھاتا, دن میں اسے پیاس لگتی ہے مگر وہ پانی نہیں پیتا, گرمی کا موسم ہوتا ہے شدید پیاس لگ رہی ہوتی ہے, گھر میں ٹھنڈا پانی ہوتا ہے, کمرے میں دیکھنے والا کوئی نہیں ہوتا مگر کوئی انسان اپنے روزے کو نہیں توڑتا. یا کوئی مسلمان روزے دار جس کے دل کے اندر ذرہ برابر ایمان ہو, جس کے دل کے اندر رائی کے دانے کی برابر ایمان ہو, کتنا ہی گیا گزرا ہو, کتنا ہی غفلت کا مارا ہو, کتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو,
रमजानुल मुबारक में वो भी पानी नहीं पीता। उसकी वजह यह है कि जिस मौके पर इंसान रमजानुल मुबारक में सहरी करता है तो अपने मालिक से, अपने अल्लाह से वादा करता है कि मैं मगरिब तक खाना नहीं खाऊंगा, मैं मगरिब तक पानी नहीं पीऊंगा, मैं मगरिब तक अपनी ख्वाहिश को पूरा नहीं करूंगा। अगर मैंने पानी पी लिया, अगर मैंने खाना खा लिया तो जो मैंने अपने मालिक से वादा किया था वो वादा टूट जाएगा, कल मैं अपने मालिक को क्या मुंह दिखाऊंगा। इंसान रोजे की हालत में अल्लाह के हुक्म की खातिर पानी पीने से रुक गया, अल्लाह के हुक्म के खातिर खाना खाने से रुक गया, अल्लाह के हुक्म के खातिर अपनी ख्वाहिश पूरी करने से रुक गया। इंसान रमजानुल मुबारक में अल्लाह के हुक्म के खातिर इंसान ने अपने आप को गुनाहों से रोक लिया, ये क्या है? ये सारे का सारा तकवा कहलाता है। मेरे भाइयों, तकवा लंबी चौड़ी इबादत का नाम नहीं, तकवा लंबी लंबी नमाज पढ़ने का नाम नहीं, तकवा ज्यादा से ज्यादा कुरान मजीद की तिलावत करने का नाम नहीं, तकवा नाम है अपने आप को 100% गुनाहों से बचाने का। जो इंसान अपने आप को गुनाहों से बचा ले वही इंसान मुत्तकी है। मेरे अजीज, रोजे का फायदा उस वक्त होता है कि इंसान रोजा रखकर अपने आप को खाने से महरूम करता है, इंसान अल्लाह के हुक्म के खातिर पानी से रुक जाता है। रोजे का फायदा उस वक्त होगा कि साथ में उन कामों से रुक जाए जिन कामों को अल्लाह ने हराम करार दिया। इंसान रोजे में हलाल चीज से रुक जाए लेकिन हराम चीज से ना रुके तो रोजे का कोई फायदा नहीं। रोजे की हालत में रमजानुल मुबारक से पहले खाना हलाल था लेकिन इंसान रमजान में खाने से रुक गया, रमजानुल मुबारक से पहले पानी पीना हलाल था, इंसान पानी पीने से रुक गया, लेकिन रमजानुल मुबारक से पहले झूठ हराम था, इंसान ने झूठ को न छोड़ा, रमजानुल मुबारक से पहले गीबत हराम थी, रोजे में इंसान ने गीबत न छोड़ी, रमजानुल मुबारक से पहले बदनिगाही करना हराम था, रमजानुल मुबारक में इंसान ने बदनिगाही न छोड़ी, रमजानुल मुबारक से पहले रिश्वत सूद हराम था, रमजानुल मुबारक में इंसान ने ये काम न छोड़े तो रोजे से कोई फायदा हासिल नहीं होगा। कि इंसान रोजा रखे और साथ में हराम काम करता रहे, साथ में झूठ बोलता रहे, साथ में गीबत करता रहे, साथ में गीबत करता रहे, साथ में गलत सुनता रहे, साथ में बदनिगाही करता रहे, इस रोजे से इंसान को तकवा हासिल नहीं होगा। तकवा उसी रोजे से हासिल होगा कि इंसान खाने के रुकने के साथ उन कामों से रुक जाए जिन कामों को अल्लाह तबारक व तआला ने हराम करार दिया। قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی فرماتا کہ ما جعل علیکم فی الدین من حرج، دین کے اندر تمہارے اوپر ہم نے تنگی نہیں بنائی، کہیں فرمایا یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ چاہتا ہے، ولا یرید بکم العسر، تمہیں پریشان کرنا نہیں چاہتا، کہیں فرمایا الدین یسر، دین کے جتنے احکام ہیں، شریعت کے جتنے احکام ہیں وہ سارے کے سارے بہت آسان ہیں، لیکن شیطان انسان کا نفس دین کے تمام احکام کو انسان کے سامنے مشکل بنا کر پیش کرتا ہے۔ ایک موقع پر قرآن مجید کے اندر فرمایا انھا لکبیرتن، کہ نماز پڑھنا بندوں پر بہت باری ہے، الا علی الخاشعین، مگر جو لوگ اللہ کا خوف، اللہ کی خشیت، اللہ کی عظمت اپنے دل کے اندر رکھتے ہیں ان کے لیے نماز کا پڑھنا بہت آسان ہے، اور جو اللہ کے نافرمان بندے ہیں ان کے لیے نماز کا پڑھنا بہت مشکل ہے۔ میرے عزیز، اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے کہ رمضان المبارک کے اندر میرے بندو، جب تم شیطان کی مخالفت پر آمادہ ہو گئے، تم نفس کی مخالفت پر آمادہ ہو گئے، تم گناہوں سے بچنے لگے، تم نے شیطان سے بچنے کی کوشش کی، ہم نے تمہارے لیے گناہوں سے بچنا آسان کر دیا۔ حضرت تھانوی اس کی ایک مثال بیان فرماتے ہیں، وہ کہا کرتے تھے جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے، بچہ کھڑا ہونا شروع کرتا ہے، بچہ چلنا سیکھتا ہے، تو بچے کے والدین بچے کو کھڑا کرتے ہیں اور تھوڑے فاصلے پر آتے ہیں، بچے کو اپنی طرف بلاتے ہیں کہ بیٹا ہماری طرف آؤ، بچہ ایک قدم بڑھانے کی کوشش کرتا ہے،
लेकिन अगर वो बच्चा कदम बढ़ाने की कोशिश ना करे, वहीं खड़ा रहे, तो ये बच्चा जिंदगी भर चल ना सकेगा, ये बच्चा अपाहज हो जाएगा, ये बच्चा मासूर हो जाएगा। यही मिसाल गुनाहगारों की है। जो इंसान गुनाहगार हैं, जो गुनाह को छोड़कर नमाज की तरफ आना चाहते हैं, जो नमाज को जो गुनाहों को छोड़कर कुरान मजीद की तरफ आना चाहते हैं, जो झूठ को छोड़कर सच की तरफ आना चाहते हैं, जो हराम को छोड़कर हलाल की तरफ आना चाहते हैं, अल्लाह उन्हें हिम्मत देता है, अल्लाह उन्हें ताकत देता है, जिसकी वजह से उनके लिए गुनाहों का छोड़ना आसान हो जाता है। लेकिन इंसान गुनाहों के छोड़ने का इरादा न करे तो वह उस बच्चे की तरह हो जाएगा, जो खड़ा हो जाए और चलने की कोशिश न करे वो जिंदगी भर चल न सकेगा। अगर इंसान गुनाहों से निकलने की कोशिश न करे तो ये जिंदगी भर गुनाहों की दलदल में फंसा रहेगा और ये गुनाहों से निकल न सकेगा। हदीस शरीफ के अंदर आता है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब बंदा गुनाहों को छोड़कर अल्लाह की तरफ एक बलिश्त आता है, अल्लाह बंदे की तरफ दो बलिश्त आता है। जब बंदा गुनाहों को छोड़कर दो बलिश्त अल्लाह की तरफ आता है, अल्लाह एक गज बंदे की तरफ आता है। और जब बंदा गुनाहों को छोड़कर एक गज अल्लाह की तरफ आता है, अल्लाह की रहमत दौड़कर बंदे का इस्तकबाल करती है। मेरे अजीजों, एक मौके पर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ला ताखिरन मिन अल मारूफ शैया, नेकी के किसी काम को हकीर न जानना। कभी कभी इंसान के दिल के अंदर छोटे से छोटा, मामूली से मामूली नेक काम करने का ख्याल आता है, उसे करना चाहिए, उसे हकीर समझकर छोड़ना नहीं चाहिए। मिसाल के तौर पर आप रास्ते पर जा रहे हैं, रास्ते में आपको कांटा नजर आया, आपको पत्थर नजर आया, आपके दिल के अंदर यह ख्याल आया कि मैं इसे रास्ते से हटा दूं ताकि गुजरने वालों को परेशानी ना हो। जैसे ही आपके दिल के अंदर यह ख्याल आएगा, फौरन शैतान इंसान के दिल में यह वसवसा डालता है, इस पत्थर को हटा के कौन सी जन्नत मिल जाएगी, इस पत्थर को हटा के कौन सी नेकी मिल जाएगी, मेरे गुनाहों का बोझ तो बहुत ज्यादा है, इस पत्थर को हटा के मेरे गुनाहों का बोझ कैसे खत्म हो जाएगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि नेकी के किसी काम को हकीर समझकर न छोड़ना, नेकी के किसी काम को छोटा समझकर न छोड़ना। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि इंसान गुनाह करता रहता है और गुनाह करते करते जहन्नम के दहाने पर पहुंच जाता है, और जैसे कि वो जहन्नम के करीब आता है, छोटे से छोटा एक नेक काम करता है, अल्लाह को उसकी नेकी पसंद आती है, उसकी बदौलत अल्लाह उसके गुनाहों को माफ कर देता है और उसके लिए जन्नत का फैसला कर देता है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि एक इंसान अपने घर से निकला और वो रास्ते के ऊपर आया, रास्ते के किनारे में एक दरख्त था, उस दरख्त की एक टहनी रास्ते के ऊपर आ रही थी, जो मुसाफिरों को परेशान करती थी, जो निकलने वालों को परेशान करती थी। उसने इस ख्याल से उस टहनी को तोड़ दिया ताकि निकलने वाले को परेशानी ना हो, निकलने वाले आसानी से निकल जाएं। अल्लाह को उसका ये अमल इतना पसंद आया कि अल्लाह ने उसकी मग़फ़िरत कर दी। जिस मौके पर अल्लाह तबारक व तआला ने पैगंबर अलैहिस्सलाम को मेराज के सफर पर बुलाया, आपको अल्लाह ने जहन्नम के मनाजिर दिखाए, आपको जन्नत के मनाजिर दिखाए, आपने देखा कि जन्नत में एक दरख्त है, वो एक इंसान है, वो दरख्त के इर्द गिर्द चक्कर लगा रहा है। आपने अल्लाह के फरिश्ते से मालूम किया ये कौन है, अल्लाह के रसूल से उस फरिश्ते ने कहा, ये वो इंसान है जिसने दुनिया के अंदर दरख्त की टहनी इसलिए तोड़ी थी ताकि निकलने वाले को परेशानी न हो, अल्लाह ने उसे इसका बदला ये दिया। इस वजह से आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नेकी के किसी काम को हकीर न समझना। इसी तरह से हम और आप मस्जिद में जाते हैं, कभी कभी जमात में वक्त होता है, इंसान का दिल चाहता है कि तहियतुल मस्जिद की नमाज पढ़ लूं, इंसान का दिल चाहता है कि नमाज से पहले की सुन्नतें पढ़ लूं, लेकिन शैतान इंसान के दिल में वसवसे डालता है और इंसान से कहता है
तुमने सारी जिंदगी सुन्नतें नहीं पढ़ी, तुमने सारी जिंदगी तहियतुल मस्जिद की नमाज नहीं पढ़ी, एक मर्तबा कर पढ़ के क्या होगा। आप अलैहि सलाम ने फरमाया था कि नेकी की खासियत ये होती है कि एक नेकी दूसरी नेकी को खींच कर लाती है। अगर जैसे कि दिल के अंदर ख्याल आया, इंसान ने फौरन सुन्नतें पढ़ ली, ये इंसान रोजाना सुन्नतें पढ़ेगा। लेकिन दिल के अंदर ख्याल आया, इसने सुन्नतें नहीं पढ़ी, इसने तहियतुल मस्जिद की नमाज नहीं पढ़ी, फिर ये इंसान जिंदगी भर सुन्नतें न पढ़ सकेगा। इसी तरह से आपने फरमाया था कि जिस तरह से नेकी नेकी को खींच कर लाती है, एक गुना दूसरे गुना को खींच कर लाता है। इंसान अगर एक गुना करता है, उसे दूसरे गुना करने की हिम्मत होती है। अगर इंसान गलत सुनेगा तो इंसान गलत देखेगा, और इंसान गलत देखेगा इंसान गलत बोलेगा। अगर इंसान झूठ बोलेगा तो इंसान गीबत भी करेगा। इस वजह से आपने फरमाया था, अगर नेकी का ख्याल दिन के अंदर आए, फौरन नेकी पर अमल कर ले, और जैसे ही गुनाह का ख्याल दिल के अंदर आए, अपने आप को गुनाहों से रोक ले। आज एक गुनाह से रोकेगा, कल दूसरा गुनाह से रुक जाएगा। मेरे भाइयों, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, मन सलीम लहु रमजान सलीमत लहु सनतुन, जिसका रमजानुल मुबारक का महीना सलामती के साथ गुजर गया, उसका पूरा साल सलामती के साथ गुजरेगा। यह आप अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को एक बशारत दी, अगर तुम शानदार तरीके से रमजान का महीना गुजारोगे तो तुम्हारा पूरा साल सलामती के साथ गुजर जाएगा। रमजानुल मुबारक को सलामती के साथ गुजारने का मतलब क्या है? रमजानुल मुबारक को सलामती के साथ गुजारने का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने रमजानुल मुबारक के महीने में जो मखसूस इबादतें मुकर्रर फरमाई, उनको शानदार तरीके से अंजाम देना चाहिए। रमजानुल मुबारक के महीने में इंसानों के ऊपर रोजे फर्ज हुए, रमजान के अलावा रोजे फर्ज नहीं किए, तो रोजों को शानदार तरीके से रखना चाहिए। रोजे शानदार तरीके से वो इंसान रखता है जो रमजानुल मुबारक में जमात के साथ नमाज पढ़ता है, जो सुन्नतों का एहतमाम करता है, जो नवाफिल का एहतमाम करता है, जो तरावी शानदार तरीके से पढ़ता है, जो कुरान मजीद की तिलावत करता है, जो रमजानुल मुबारक के महीने में अपने आप को गुनाहों से रोकता है, उसका रमजानुल मुबारक शानदार तरीके से गुजरता है। रमजानुल मुबारक की दूसरी मखसूस इबादत तरावी है। मेरे अजीजों, ये बात बहुत गौर से सुनने की है। तरावी रमजानुल मुबारक के रोजों की तरह से फर्ज और वाजिब नहीं है। हदीस शरीफ के अंदर आता है, पैगंबर अलैहिस्सलाम ने जब तरावी की नमाज पढ़ी तो आपने जमात का एहतमाम नहीं किया। जब रमजानुल मुबारक का महीना आता तो मस्जिद नबवी के अंदर एक कोने में चटाइयों को खड़ा करके हुजरे नुमा एक इहाता बना दिया जाता, आप उसमें एतिकाफ करते, वहीं पर आपने सबसे पहले तरावी की नमाज पढ़ी। इसे कयामे रमजान कहा जाता था, इस तरावी की नमाज को कयामे रमजान भी कहा जाता है। सहाबा इकराम ने देखा कि आप अलैहिस्सलाम कयामे रमजान की नमाज पढ़ रहे, कुछ सहाबा आपके पीछे आए और नियत बांध के खड़े हो गए। दूसरे दिन कुछ लोगों को पता चला और सहाबा आए और आपके पीछे कयाम रमजान की नमाज पढ़ी। तीसरे दिन ये खबर मदीने मुनव्वरा में आम हो गई, तमाम सहाबा इकराम को पता चल गया कि आप अलैहिस्सलाम कयाम रमजान की नमाज जमात के साथ पढ़ाते। तो तीसरे दिन इतने सहाबा आए कि मस्जिद नबवी फुल हो गई। आप अलैहिस्सलाम ने तमाम सहाबा इकराम को कयाम रमजान की नमाज जमात के साथ पढ़ाई। उसके बाद जब आप नमाज से फारिग हुए, आपने सहाबा इकराम से कहा, अल्लाह तबारक व तआला को तुम्हारी ये नमाज बहुत पसंद आई, मुझे डर है कहीं ये तुम्हारे ऊपर फर्ज न कर दी जाए, और अगर ये फर्ज कर दी गई, तुम गफलत की वजह से, तुम सुस्ती की वजह से इस फरीजे को अंजाम न दे सके तो तुम्हें सख्त अजाब होगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब मैं तुम्हें जमात के साथ तरावी की नमाज नहीं पढ़ाऊंगा, तुम अपने तौर पर तरावी की नमाज पढ़ो। किसी ने मस्जिद में पढ़ी, किसी ने घर में पढ़ी, किसी ने दो चार ने मिलकर जमात के साथ पढ़ी। यही सिलसिला जारी रहा। उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु का जमाना आया,
एक मर्तबा उमर फारूक ने देखा, उमर फारूक रजी अल्लाह ने देखा कि मस्जिद नबवी के अंदर मुख्तलिफ टोलियों में सहाबा इकराम तरावी की नमाज पढ़ रहे हैं, 5 यहाँ पढ़ रहे हैं, 10 यहाँ पढ़ रहे हैं, 25 यहाँ पढ़ रहे हैं, 10 जगह तरावी की नमाज सहाबा इकराम मस्जिद नबवी में पढ़ रहे हैं। उमर रजी अल्लाह ने तमाम सहाबा इकराम को जमा किया और कहा कि वही का सिलसिला मुनक़ते हो गया, पैगम्बर अलैहिस्सलाम दुनिया में नहीं, लेकिन पैगम्बर अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक अल्लाह को ये नमाज बहुत पसंद आई। आज से तमाम लोग मुख्तलिफ टोलियों में तरावी की नमाज नहीं पढ़ेंगे, बल्कि तमाम सहाबा इकराम एक इमाम के पीछे तरावी की नमाज पढ़ेंगे। फिर उमर रजी अल्लाह अन्हु ने पढ़ाया था, फिर उमर रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया था कि तरावी की नमाज वो पढ़ाएगा जिसके बारे में आपने फरमाया था, अकरहुम उबय इब्न काब, सबसे शानदार कुरान मजीद पढ़ने वाले उबय इब्न काब हैं। मेरे अजीजो, हर सहाबी का अलग मकाम था, हर सहाबी का अलग रुतबा था। हजरत अली के बारे में आपने फरमाया था कि अली बेहतरीन कादी हैं। जैद इब्ने साबित के बारे में आपने फरमाया था, मीराज के मसाइल का सबसे ज्यादा इल्म जैद इब्ने साबित को है। मुआद इब्ने जबल के बारे में आपने फरमाया था, हलाल और हराम का सबसे ज्यादा इल्म मुआद इब्ने जबल को है। इसी तरह से आपने फरमाया था कि सहाबा इकराम में सबसे ज्यादा कुरान मजीद पढ़ने वाले, सबसे शानदार कुरान मजीद पढ़ने वाले उबय इब्ने काब हैं। फिर बाद में उबय इब्ने काब ने तरावी की नमाज पढ़ाई, खुलफाए राशिदीन ने, तमाम सहाबा इकराम ने उबय इब्ने काब के पीछे तरावी की नमाज जमात के साथ पढ़ी। मेरे भाइयों, कोई इंसान कह सकता है, कोई भाई कह सकता है, पैगंबर अलैहिस्सलाम ने 3 दिन पढ़ी, उसके बाद आपने तरावी की जमात को मना कर दिया, ये तो उमर रजी अल्लाह अन्हु ने इजाद की। मेरे अजीजों, आपने फरमाया था, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन, जिस तरह से तुम्हारे ऊपर मेरी सुन्नत लाजिम है, इसी तरह से तुम्हारे ऊपर खुलफाइर राशिदीन की सुन्नत लाजिम है। खुलफाए राशिदीन ने, खुलफाए राशिदीन में उमर रजी अल्लाह अन्हु है, उमर रजी अल्लाह अन्हु ने ये तरीका इजाद किया, तरावी की नमाज पढ़ना सुन्नत है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से 3 दिन साबित है और खुलफाए राशिदीन से और तमाम सहाबा इकराम से जब तक वो दुनिया में रहे, सबने एहतमाम के साथ तरावी की नमाज जमात के साथ पढ़ी। मेरे भाइयों, अगर कोई इंसान तरावी की नमाज नहीं पढ़ना चाहता तो वो इश्काल ना करे, वो तरावी की नमाज ना पढ़े। इसी तरह मैं आपसे कहना चाहता हूँ, तरावी की नमाज एहतमाम के साथ पढ़नी चाहिए। होता यह है, मस्जिद के अंदर इमाम साहब नियत बांधते हैं, पहली रकात में सब बैठे रहते हैं, पीछे बातें करते रहते हैं, इमाम साहब को धोखा लगता है, इमाम साहब को परेशानी होती है, इमाम साहब को तकलीफ होती है। अगर आपको तरावी नहीं पढ़नी, आप मस्जिद में ना आए, आप मस्जिद के बाहर चले जाएं, और अगर आप मस्जिद के अंदर आए तो 20 रकात तरावी जमात के साथ पढ़ें, ये सुन्नत है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, जिसने रमजानुल मुबारक का महीना सलामती के साथ गुजारा, उसका पूरा साल सलामती के साथ गुजरेगा, सलामती के साथ रमजान उसका गुजरता है। जो शानदार तरीके से रोजे रखता है, जो शानदार तरीके से तरावी की नमाज पढ़ता है, मेरे अजीजों, अगर शानदार तरीके से हम रोजे रखेंगे, शानदार तरीके से तरावी की नमाज पढ़ेंगे, पैगंबर अलैहिस्सलाम की बशारत नसीब होगी, इंशाअल्लाह हमारा रमजान सलामती के साथ गुजरेगा तो हमारा पूरा साल भी सलामती के साथ गुजर जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।